आज मैं आपको 8 रीजन बताऊंगा जिसकी वजह से आपकी बाइक अपनी टॉप स्पीड अचीव नहीं कर पाती। नंबर 1, लूज चेन का ढीला होना। नंबर 2, व्हील रोटेशन, पहिए का जाम होना। नंबर 3, क्लच फ्री प्ले, क्लच का ज्यादा फ्री होना। नंबर 4, क्लच प्लेट का खराब होना। नंबर 5, टायर इशू, टायर का ज्यादा घिसा हुआ होना या फिर टायर में हवा कम होना। नंबर 6, टैबिट का सही से सेट न हो। नंबर 7, स्पार्क प्लग का खराब होना। नंबर 8, एयर फिल्टर का बहुत ज्यादा गंदा होना। बाकी मोटरसाइकिलिंग कंटेंट के लिए सब्सक्राइब करके जाना।